हेलो, नमस्ते प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल मामा और हम में। वीडियो शुरू करने से पहले से मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि मुझे नोटिफिकेशन मिलता रहे कि हाँ मैं कुछ सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ। मैं आज बच्चों को पढ़ाने जा रहा हूँ और मीनिंग हिंदी टू इंग्लिश, इंग्लिश टू हिंदी। ठीक है बच्चों? हाँ। ओ डब्ल्यू एल आउल फॉर उल्लू। सी ओ सी के कॉक फॉर मुर्गा। एस डब्ल्यू ए एन स्वान फॉर हंस। सी यू सी के डब्ल्यू कुक्कू फॉर कोयल। अच्छा, एक बार वो बोल देता हूँ, ठीक है बच्चों? ओ डब्ल्यू एल आउल फॉर उल्लू। कॉक फॉर मुर्गा। स्वान फॉर हंस। कुक्कू फॉर कोयल। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है। इन्हें याद करके आना है और कल सुनाना है। थैंक यू दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार।